A very good evening to all of you. I hope I am audible and visible to all. Yes, can you clearly hear me? A very good evening. Very good evening, Vikrant, Kolchendra, Anand Rajput. Yes, Poonam Singh, Anshul, Kolchendra Sharma, GJ Connor. So I can see all of you getting ready for the coming NSO, which is on 11th and 12th December. And some of you are having on 18th. And some children who have already given it on 27th November, they are also attending the session because the syllabus is the same and it will help you in your level 2. Otherwise, also there are mixed questions of grade 7 and 8. So in these Olympiads, always you can be asked a question 2 grades higher or 2 grades lower. So 3 to 4 questions are always from the different grades, which are exactly not from your syllabus. And sometimes in 1 or 2 questions, they touch those points which are like from your syllabus, but those points are referred in class 11. So through the question practice, you can know those terms. So you must be very regular and note down the questions which are important where you made a mistake. So that's very good. That's very good. Anand Rajput, you gave the NSTSC mock test. Jitna mock kheloge field par, utna hi acha player banoge. You know all that, no? So jitne zyada questions practice karoge, utni aapki accuracy badhegi, utna hi speed badhegi. So welcome you all in this session. I myself, Vedantu Masu teacher Renu Garg, welcomes you in this session, who is with like 34 years of experience into teaching the students for various Olympiads, NTSC, and grooming them for the top ranks of JEE and NEET. Yes, and I think so now the children know me ki agar kisi ko NSO IMO dekhna hai, to please watch the channel VOS, Renu VOS, right? So focused questions. So first I will discuss the four questions which were taken up in the Menti yesterday, and I was unable to explain because we could not move a pen over there and even the figures were not visible. So yesterday this was the first question of the Menti. Two parallel rays of light strike a concave lens. Which of the following correctly shows the passage of rays after passing through the lens? I won't make it as a quiz. See, they can't go straight. Lens hai, glass ka bana hai, deviate hongi rays, refraction hoga. They cannot go parallel also because they will be, diverged. They will be refracted. So refracted, this also is not possible because isme, this is the diverging lens. So aisa lagta hai, all the rays are coming from the focus. In converging lens, they meet at the focus. In diverging lens, it appears as if they are coming from the focus. Hence, diagram B is correct. नेक्स्ट इज मीशा क्लास 7 स्टूडेंट सजेस्ट द गिवन सर्किट सेटअप. देखो ये होम सर्किट का है, घर में बल्ब जलता है तो वी टेक अप 3 वायर्स. कोई भी प्लग है आप देखते हो उसमें 3 पिन्स होते हैं. सो देर आर 3 कलर्ड वायर्स. सो देर इज अ लाइव वायर, न्यूट्रल वायर, अर्थ वायर. पूरा हमारा घर का सर्किट इज कनेक्टेड टू द अर्थ सो दैट जितना भी एक्स्ट्रा करंट है दैट पासिस इन टू द अर्थ बिकॉज अर्थ इज अ वेरी गुड कंडक्टर. सो इट विल एब्जॉर्ब द करंट एंड इट विल नॉट कॉज एनी एक्सीडेंट इन द होम. लाइव वायर इज द मेन वायर विच कैरीज द पोटेंशियल जिसपे करीब 220 वोल्ट्स का पोटेंशियल होता है. तो अगर फ्यूज नहीं लगा होगा तो किसी भी अप्लायंस के थ्रू एकदम अगर हेवी करंट फ्लो कर गया तो अप्लायंस कैन या मींस कैन स्पार्क आउट इट इट कैन कैच फायर. सो फ्यूज वायर इज मेड ऑफ सच अ सब्सटेंस विच मेल्ट्स इजिली एंड विच इज कनेक्टेड डायरेक्टली टू द सप्लाई कि किसी टाइम पर अगर मोर करंट इज पासिंग तो इट उसका फ्यूज उड़ जाएगा, कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा. फ्यूज वायर विल मेल्ट, इट विल ब्रेक द कनेक्शन एंड इट विल प्रोटेक्ट द अप्लायंसेज फ्रॉम एनी काइंड ऑफ एक्सीडेंट. सो इन दिस डायग्राम द फ्यूज वॉज रॉन्गली कनेक्टेड. द फ्यूज शुड हैव बीन हियर डायरेक्टली आफ्टर द सप्लाई बिफोर द न्यूट्रल बिफोर द लाइव वायर. सो इट इज ऑलवेज कनेक्टेड विद द लाइव वायर फॉर सेफ्टी. गॉट इट? या टुडे ऑल्सो मेंटी इज देयर. थ्री लिक्विड्स विद द रिस्पेक्टिव बॉइलिंग एंड फ्रीजिंग पॉइंट्स आर शोन. आप पढ़ने वाले चाहिए मैम, कितना भी पढ़ाते जाएंगे. आज भी मेंटी है, कल भी सेशन है और 13 से क्रैश कोर्स भी है, यूट्यूब भी है फॉर फर्दर एग्जामिनेशंस. आई जस्ट वांट टू ट्रेन द स्टूडेंट्स कि उनको ये नहीं लगना चाहिए कि हमने कोई नई चीज देखी. एक दो क्वेश्चन ठीक है डिफरेंट आ सकता है बट स्टिल यू शुड बी वेरी मच लाइक फेमिलियर विद द काइंड ऑफ क्वेश्चन आस्क्ड. When I take up the question, you see every time वो flow chart वाले dichotomous की वाले questions आते हैं और bio सबसे ज्यादा tough आती है और chemistry easiest होती है. Three liquids with their respective boiling and freezing points are shown in the figure.
मर्करी का टेम्परेचर -39 -357 था, -112 78 -180 36। क्वेश्चन वॉज -50 and 38 अगर हमें मेजर करना है, -50 and 38 अगर हमें -50 degree Celsius and 38 degree Celsius मेजर करना है तो किस रेंज में फॉल करेगा? -50 विल फॉल वेयर? यहां पर क्या है कि माइनस से माइनस की तरफ जा रहा है, तो 38 नहीं फॉल कर रहा है, इस वाले में भी 38 नहीं फॉल कर रहा, इस वाली रेंज में दोनों टेम्परेचर्स मेजर कर सकते हैं, सो विच विल बी यूज एल्कोहल, दिस वॉज द क्वेश्चन। नाउ नेक्स्ट इज लीव्स ऑफ द ग्रीन प्लांट, ये थोड़ा था इस बिल्कुल समझ नहीं आया था कल, वर एक्सपोज टू कार्बन डाइऑक्साइड कंटेनिंग, लीव्स में फोटोसिंथेसिस होता है, सो दे वर एक्सपोज टू कार्बन डाइऑक्साइड जो उसने एब्जॉर्ब की वो C14 की विच इज रेडियो एक्टिव, सो सेक्शन ऑफ द प्लांट स्टेम वॉज देन लीव्स में फूड मैन्युफैक्चर हुआ सनलाइट की प्रेजेंस में, कार्बन 14 की प्रेजेंस में, वो फूड मैन्युफैक्चर होकर ट्रेवल किया स्टेम में, एंड देन स्टेम वॉज प्लेस्ड ऑन एक्सरे फिल्म दैट ब्लैकन्स वेयर एक्सपोज टू रेडियो एक्टिविटी, ये रेडियो एक्टिव आइसोटोप था, एक्सरे फिल्म ब्लैक हो गई, दैट मीन्स वो रेडियो एक्टिव आइसोटोप पहुंच गया, कहां से पहुंचा? द फॉलोइंग डायग्राम शो द क्रॉस सेक्शन ऑफ द स्टेम एंड द रिजल्ट्स ऑटो रेडियोग्राफ वाई स्ट्रक्चर पी शोन रेडियो एक्टिव, पी रेडियो एक्टिव है, क्यों रेडियो एक्टिव है? क्योंकि पी ट्रांसपोर्टेड रेडियो एक्टिव कार्बोहाइड्रेट जो लीव्स में बने थे टू अदर पार्ट्स ऑफ द प्लांट जो स्टेम में आ गया, राइट? बेटा अभय पांडे एनएसओ मैराथन तो तब लेना जब आप स्कूल से फ्री हो गए, सारा दिन आप लोग स्कूल में रहते हो तो मैराथन कैसे ले सकते हैं, होमवर्क भी होता है, आप रोज पढ़ो, 9th and 10th वालों को 11th 12th को मैराथन की जरूरत है बिकॉज वो लोग स्कूल नहीं जाते, उनका सिलेबस ज्यादा है, आपका तो आई एम टेकिंग योर सेशंस डेली, आप सारे सेशंस को सुबह से शाम तक देख लो आपका मैराथन हो जाएगा, दे आर देयर ऑन द यूट्यूब, राइट? ठीक है ना बहन, सुबह से शाम तक मैराथन अपने से करो, वेब पर देखो, दोज वर रेगुलर स्टूडेंट सी ऑन द यूट्यूब, राइट? सो रेफर टू द गिवन डायग्राम, यस समटाइम्स माई फेस गोज टुवर्ड्स द अदर साइड बिकॉज आई हैव टू सी योर चार्ट, यस refer to the given Venn diagram, identify PQRS, respiration through skin, this was a simple question, this all of you could do, paramecium, earthworm, rohu, blue whales, frog wala. Now we start today's session from chemistry. Yes, we have to be very fast, a few solutions were tested with different indicators and results were noted in the given below. See, note karte jao, V China rose ki presence mein goes dark pink, methyl orange indicator mein red. राइट डाउन वी इज एसिड और बेस, अपने नोटबुक पर लिखना है, इधर नहीं लिखना है, W डार्क पिंक एंड रेड, X लाइट पिंक एंड ऑरेंज मींस नो कलर चेंज, जैसा था वैसे ही रहा, चाइना रोज का कलर लाइट पिंक है और मिथाइल ऑरेंज का कलर ऑरेंज है, Y ग्रीन एंड येलो, यस V फिनोफ्थलीन नहीं है, V को ये बताना है कि वो एसिड है कि बेस है, उसका कलर चेंज बता रहा है इंडिकेटर्स के साथ, ये चाइना रोज इंडिकेटर है, ये मिथाइल ऑरेंज इंडिकेटर है, वाई चाइना रोज के साथ चेंजेस टू ग्रीन, मिथाइल ऑरेंज के साथ येलो, एंड जेड लाइट पिंक एंड ऑरेंज, यस सो एस यही तो याद करना है, एवरी टाइम यू फॉरगेट द इंडिकेटर्स, इंडिकेटर्स में देखो पिंक फिनोफ्थलीन एक इंडिकेटर है जो एसिड्स और बेसिस में, पिंक फिनोफ्थलीन इसमें कलरलेस, यस पिंक फिनोफ्थलीन चेंजेस टू कलरलेस एंड पिंक फिनोफ्थलीन रिमेन्स पिंक इन बेस, मिथाइल ऑरेंज चेंजेस टू रेड इन एसिड्स एंड येलो इन बेस, चाइना रोज इज अ नेचुरल इंडिकेटर, इट चेंजेस टू डार्क पिंक इन एसिड्स, मेजेंटा और डार्क पिंक बोथ आर सेम, एंड डार्क पिंक इन एसिड्स एंड इन बेसिस Yes, it remains light pink only. No, it will change to green. I'm sorry. It will change to green in bases. Aur agar turmeric hoga natural, to wo base mein red ho jata hai and it remains yellow in acids. So now you have written, hello Parth. So now study the carefully. Solutions 1 will have no effect on blue litmus paper. So isme aapko choose karna hai. Which one? Means X, Y or Z, which will have no effect on blue litmus paper. Which will have no effect on blue litmus paper. Blue litmus paper changes to red in acids. Yes, blue litmus paper changes to red in acids and remain blue in base. So solution dash will have no effect on blue. Teen cheeze puch li isme.
आपसे इंडिकेटर भी पूछ लिया, दूसरे इंडिकेटर के साथ पूछ लिया, इट्स अ ट्रिपल क्वेश्चन। सो एग्जाम में कम टाइम में इस क्वेश्चन को पढ़ के आंसर करना है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, दैट इज व्हाई मैम एक्सप्लेनिंग यू। सो चिल्ड्रन आर सेइंग व्हाई, ओके आप नोट कर लीजिए। सो लेट अस सी व्हाट इज व्हाई, सबसे पहले हम देखते हैं क्या क्या है। नेक्स्ट, टू विल टर्न ब्लू लिटमस टू रेड, व्हाट इट शुड बी। फिनोफ्थलीन रिमेन्स कलरलेस इन सोल्यूशन डैश, व्हाइल इट चेंजेस टू पिंक कलर इन सोल्यूशन डैश। आई होप यू हैव रिटन। नाउ मार्क द ऑप्शन। आदित्यांश, अगर आपने सिर्फ मेंटी करना है, 4 मिनट्स पढ़ना है, तो आप लास्ट में आइएगा अराउंड 7:20। ओके, अदरवाइज दोज हु हैव टू रियली लर्न, दे रिमेन थ्रू आउट द सेशन एंड फर्स्ट डू दिस एंड देन द मेंटी। बिकॉज हम कोई गेम नहीं कर रहे, हम यहाँ सीखने आए हैं। बहुत बार ऐसे होगा कि मैम एक भी क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, सारे एक्सप्लेन करेंगे। यस राइट, सो यू आर लर्निंग हियर, सो कूलली लर्न करो, आराम से बैठो, 20 मिनट्स की बात है, एंड इट मे फेच यू 20 मार्क्स मोर। यस, सो चिल्ड्रन आर सेइंग बी, वेरी मच ट्रू। एक्स सी, नाउ वाई। वी वॉज एसिड, डब्ल्यू वॉज एसिड, एक्स वॉज न्यूट्रल, वाई वॉज बेस एंड जेड वॉज न्यूट्रल। सो एसिड एसिड न्यूट्रल बेसिक। नाउ सी, दिस वॉज एसिड, दिस वॉज एसिड, यस चाइना रोज, दिस वॉज ऑरेंज, दिस वॉज न्यूट्रल, दिस इज बेस एंड दिस इज एसिड। सो वेर एवर सोल्यूशन डैश विल हैव नो इफेक्ट ऑन ब्लू लिटमस पेपर, ब्लू लिटमस चेंजेस टू रेड इन एसिड्स वाई, सो वॉट विल कम वाई, एंड वाइल सोल्यूशन डैश विल टर्न ब्लू लिटमस टू रेड, तो जो जो एसिड्स हैं वी डब्ल्यू एंड जेड, यस वी डब्ल्यू, कम ऑन सेकेंड, एक मिनट, वाइल सोल्यूशन, एक मिनट, टर्न ब्लू लिटमस रेड, सॉरी इसमें बेस आएगा, सोल्यूशन वन विल हैव नो इफेक्ट ऑन ब्लू लिटमस पेपर, यस बेस, एंड विल सेकेंड विल टर्न ब्लू लिटमस टू रेड, एसिड आएगा इसमें, एसिड था वी डब्ल्यू एंड जेड, यस वी डब्ल्यू एंड जेड। थर्ड इज, एक मिनट, थर्ड, एक मिनट, लास्ट वाला न्यूट्रल है ना, सॉरी ये न्यूट्रल होना था, सॉरी न्यूट्रल था, लाइट पिंक है ना, ये सेम है, सॉरी मैम ने गलत पढ़ लिया था। सो जेड नहीं आएगा यहाँ पे, वी एंड डब्ल्यू आएगा। फिनोफ्थ्रीन रिमेन्स कलरलेस इन सोल्यूशन, फिनोफ्थ्रीन किसमें कलरलेस रहेगा, जो एसिड है, एसिड कौन कौन है, वी एंड डब्ल्यू, राइट, एंड वाइल इट चेंजेस टू पिंक इन सोल्यूशन फोर, फिनोफ्थ्रीन रिमेन्स कलरलेस इन सोल्यूशन थ्री, वाइल इट चेंजेस टू पिंक कलर इन सोल्यूशन, यस जो जो एसिड्स हैं उसमें पिंक फिनोफ्थलीन कलरलेस हो जाएगा, यस एंड फोर्थ अगेन बेस, वाइल इट चेंजेस टू पिंक कलर इन सोल्यूशन फोर्थ, बैक टू राइट। सो लेट्स मूव अहेड। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, एसिड्स आर सार इन टेस्ट एंड करोसिव इन नेचर, एसिड्स आर सार इन टेस्ट एंड करोसिव इन नेचर, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स कंटेन इनऑर्गेनिक एसिड्स, ऑल बेसिस आर सॉल्युबल इन वॉटर। इनकरेक्ट बताना है, नोट कर लो विच वन इज इनकरेक्ट। यस, बेसिस प्रोड्यूस सॉल्ट्स विद ऑल मेटल्स, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इज एन एक्वस सोल्यूशन ऑफ मैग्नीशियम कार्बोनेट। सो यू हैव टू टेल विच आर करेक्ट, कम ऑन, विच आर करेक्ट। एसिड्स आर सार इन टेस्ट, करोसिव इन नेचर, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स कंटेन इनऑर्गेनिक एसिड्स, विच इज करेक्ट, करेक्ट इज आस्क्ड, विच इज करेक्ट। मनोज गुप्ता इज राइट, आई डोंट नो व्हाट इज योर एग्जैक्टली नेम, वेदांत झा इज राइट, कौलचेंद्रा इज राइट, ओनली वन इज करेक्ट, फ्रूट्स कंटेन ऑर्गेनिक एसिड्स, many bases do not dissolve in water, for example copper oxide, bases do not dissolve in water, iron oxide bhi dissolve nahi hota, milk of magnesia is suspension of hydrated solution of magnesium milk of magnesia suspension of hydrated solution, it is magnesium hydroxide basically, milk of magnesium is magnesium hydroxide. next, observe the given figure carefully, these are the
zinc granules. These are the zinc granules. They are present in dilute sulfuric acid. Gas X is released. So it is the reaction of zinc plus H2SO4. Sudha Devi, kahan dekh rahe ho? Zinc plus H2SO4. Read the given passage by selecting the appropriate option. The figure 1 reaction takes place, which is a chemical change. Dash reaction takes place in the figure number 1. Kaisa reaction take place hoga? Iska dekho 1 ka answer kya diya hai. Oxidation, displacement or reduction. Kaisa reaction hai ye? Answer. Yes. Choose the option. Next. The second being more reactive than third produces gas. Who is more reactive than what? Who is more reactive than what? Yes. Which is more reactive than what? Next. X produces gas X. X is what? Produces gas X, which is dash. Kaun si gas hai? And it burns with dash. So which option is correct? All of you are right. It is option C. C. Zinc plus sulfuric acid. It is that zinc is more reactive than hydrogen. It is like above hydrogen in a reactivity series. So it displaces hydrogen. Usko bahar nikalta hai and it forms hydrogen gas or zinc sulfate. So it is displaced. Hence it is a displacement reaction. Zinc is more reactive than hydrogen. Which gas is released? Hydrogen gas. Kisi bhi metal ka acid ke saath reaction hoga. Which gas? Hydrogen gas. And hydrogen gas burns with pop sound. Yes, all of you could understand. Next question is, Rupali, a class 8 student, classified a few changes occurring around us as shown in the table. Making a batter for idli. Chemical change. You first let us see what if they ask. Which of the following observations aapko incorrect batana hai? Incorrect. Making batter for idli is chemical and reversible. Is it reversible making batter for idli? Bursting of crackers, chemical only. Formation of clouds, physical and reversible. Germination of seeds, chemical and reversible. Ironing of clothes, physical. So which options are incorrect? Yes. Which options are incorrect? Ironing of clothes, which are incorrect? Making batter of idli, it's a chemical reversible process. Is it reversible? Second, bursting of crackers, chemical. It is absolutely correct. Isme kuch sochna hi nahi tha. Formation of clouds, physical bhi hai aur reversible bhi hai, because wo to evaporation, vaporization and condensation hai. Germination of seeds, chemical and reversible. Ironing of clothes, physical. So which all are incorrect? Yes, which option? C option. Very good. C, why? Germination of seeds. Agar seed germinate kar gaya. Yes. Germination of seeds. It is irreversible. Ironing of clothes. Yes. Now see. Ironing of clothes. Physical change and reversible. They have written it's only physical. Why not reversible? They get crushed again. So it's physical and reversible change. थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था बिकॉज ऑफ द लास्ट ऑप्शन आइनिंग की वजह से. वेरी गुड. सो आई कैन सी ऑल ऑफ यू अब तक का स्कोर बता सकते हैं. यस, 4 क्वेश्चंस का स्कोर. सिमरन ग्रोवर, वेरी गुड, नाइस टू सी यू. सुयश, वंडरफुल. शैलजा, साइंस टीचर कंडक्टेड एन एक्टिविटी. चिल्ड्रन, ये क्वेश्चन देखने को सिंपल लगते हैं जब बता देते हैं, पर एग्जाम में जितने अब आसान लगते हैं ना, उतनी आसानी से रॉन्ग हो जाते हैं, बिकॉज ऑप्शन आर वेरी क्लोज. उस टाइम पे आप कंफ्यूज हो जाते हो, आपको हिंट्स नहीं मिलते. यहाँ पे जब मैम रीड करते हैं, उसी से आपको क्वेश्चन समझ आ जाता है. वहां आपको 1 मिनट में 1 क्वेश्चन रीड भी करना है, सॉल्व भी करना है, एंड दे आर लेंथी क्वेश्चंस.
सो रीडिंग शुड बी वेरी गुड, अंडरस्टैंडिंग शुड बी वेरी गुड. वो तब होगी जब आप बार बार पढ़ोगे. यस शैलजा, एंड पार्ट कम रेगुलरली फॉर द क्लासेस ऑल्सो. जो मिस हो गई उनको बाद में कवर कर लेना, लेकिन अभी पर रेगुलर आओ. साइंस टीचर कंडक्टेड एन एक्टिविटी. शी कलेक्टेड द एश एंड मेड इट सोल्यूशन विद वॉटर. अ साइंस टीचर कंडक्टेड एन एक्टिविटी एज शोन इन द फिगर. शी कलेक्टेड द एश एंड मेड इट्स सोल्यूशन विद वॉटर. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट. द फॉर्मूला ऑफ द एश इज MgO. पहले हम देखते हैं कौन सी एक्टिविटी थी. मैग्नीशियम रिबन बर्न किया था. सोल्यूशन फॉर्म विल टर्न मिथाइल ऑरेंज पिंक एंड फिनोफ्थलीन कलरलेस. सोल्यूशन विल हैव नो इफेक्ट ऑन ब्लू लिटमस पेपर. सो यू हैव टू टेल विच ऑफ द फॉलोइंग आर करेक्ट. कम ऑन, विच ऑफ द फॉलोइंग आर करेक्ट. विच आर करेक्ट? वेरी मच राइट. थर्ड, Mg when burns in air gives MgO. We can balance it by 2 MgO. This is the ash. Ash when dissolved in water forms a base which is basic in nature. It changes. Yeah, a base never reacts with phenolphthalein. Ko colorless nahi karega. Phenolphthalein pink hi rahega. And methyl orange. Yeah, methyl orange turns to yellow. It will turn methyl orange pink. No, this is wrong. Pink phenolphthalein colorless. No, ye to acids mein hota hai. Okay? So, right. And formula is MgOH whole twice because magnesium ki valency is 2. Very good. Next comes, Rishabh has arranged the following setups to study the process of rusting. Rishabh has arranged the following setups to study the process of rusting. Iron nail, NaCl. Iron nail in aluminium coil, iron nail, calcium chloride and plugged with cotton wool, se plug kar diya, yes, moisture nahi aa raha andar, and iron nail having, yeah, water mein hai aur copper hai, iron nail having copper on it and it is in water, right, Rishabh has arranged following setups to study the process of rusting. So, water, iron nail, aluminium coil, cotton wool, iron nail, anhydrous calcium chloride, water, iron nail and wo, उसके ऊपर हमने copper लपेटा हुआ है. So, it has arranged the following sets और NaCl में iron nail रखा है. So, you have to study the process of rusting बताना है. Aqueous NaCl है. Iron will rust in which test tubes? 1, 2, 3 and 4. What? Yes. It will rust in which test tubes? Come on. Yes. Second and third. 1 and 2. Third and fourth. 1 and 4th. In which ones? Some are saying B and some are saying D. Yes. It's D. Yes, Anshul Agarwal, you are right. And somebody else also gave this answer. Anand Rajput also gave this answer. In test tube 2 and 3, there is no rusting aluminium. See, answer is 1 and 4. Aluminium is more reactive than iron, so there is no rusting. Anhydrous calcium chloride absorbs water, so moisture nahi hai, to rusting nahi hoga. Lekin 1 and 4th mein rusting will occur because उसमें एक्वस NaCl है तो वाटर है, उसमें रस्टिंग होगी. इधर कॉपर इज लेस रिएक्टिव तो उसमें भी रस्टिंग होगी. तो आयरन विल रिएक्ट विद वाटर. यस. नेक्स्ट इज, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज इनकरेक्ट. गोल्ड एंड सिल्वर, इट हैज बीन आस्क्ड इन NSO ग्रेड 8 2018. गोल्ड एंड सिल्वर आर मोस्ट मैलेबल एंड डक्टाइल. ऑल मेटल्स आर हार्ड एंड स्ट्रॉन्ग. इनकरेक्ट बताना है. मर्करी एंड गैलियम आर मेटल्स विच एग्जिस्ट इन लिक्विड स्टेट एट रूम टेम्परेचर्स. State at room temperature. Most of the metals have high specific gravities. So, which of the following statements is incorrect? Gold and silver are most malleable and ductile. Metals are hard and strong. Yes, metals are hard and strong. अब इसके बाद जब answers करेंगे, तो you will write 8th का answer है कि 7th का answer है. You will write 8th dash whatever is your option. B. सारे metals hard and strong नहीं होते. This is incorrect. Because
सोडियम एंड पोटेशियम आर सॉफ्ट मेटल्स विच कैन बी कट विद द नाइफ, राइट। नेक्स्ट, ऑब्जर्व द गिवन चेंज केयरफुली, आइडेंटिफाई डब्ल्यू एक्स वाई जेड। कितनी अच्छी प्रैक्टिस हो रही है आपकी सब क्वेश्चंस की, और मिक्स्ड है। और सेवन, और देखो एट्थ में मेटल्स नॉन मेटल्स है, सेवेंथ में एसिड बेसिस सॉल्ट्स है, बट दोनों में सेम क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ओके है दोनों केमिकल रिएक्शन ही। सो ऑब्जर्व द गिवन चेंज केयरफुली, आइडेंटिफाई डब्ल्यू एक्स वाई जेड। सो दिस इज अ ब्लू कलर्ड सब्सटेंस डब्ल्यू। ब्लू कलर्ड सब्सटेंस कौन सा होता है? विच सॉल्ट इज ब्लू, आइडेंटिफाई। और वो हीट करने के बाद व्हाइट हो गया। सो ऐसा कौन सा सॉल्ट है? कम ऑन, ऐसा कौन सा सॉल्ट है जो हीट करने के बाद व्हाइट हो गया? एंड इट इज अ फिजिकल चेंज और इट्स अ केमिकल चेंज? कम ऑन गायत्री, गायत्री हैज गिवन द हिंट टू एवरीबॉडी। कम ऑन, व्हाट इज योर आंसर? यस, विच इज योर आंसर? इट इज यस, द वॉटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन इज रिमूव्ड। दिस इज डब्ल्यू, this is why, and it is on heating the water of crystallization has been removed. CuSO4, it's copper, right? So W is copper sulfate and Y is copper anhydrous copper sulfate and Z are the water droplets. Yes. Next, Patripathi, very good. Read the given passage and fill in the blanks by choosing an appropriate option. Metals have high densities except dash which can float on water. Choose. Have high densities except dash which can float on water. Come on. Kiski density kam hai which floats on water? Yes. Next. Metals are malleable and ductile. Metals are malleable and ductile and dash are most malleable and ductile metals. Metals are malleable and ductile and dash are most malleable metals. Metals are malleable and ductile and dash are most malleable metals. Okay. All metals conduct heat and electricity. Dash is the best conductor. Which is the best conductor? Next. While dash is a poor conductor. So which is maximum answer coming from everybody? Part, Anant, everybody is giving answers here and you are right. Aap sodium and potassium ko dekhte hi pehchan sakte the. Ye to isme potassium mein calcium wrong hai. Isme potassium mein phir calcium wrong hai. इसे मैग्नीशियम रॉन्ग है, तो सीधे सीधे आपका आंसर सी हो गया, राइट। नाउ कम्स नेक्स्ट क्वेश्चन। ऑब्जर्व द गिवन एक्सपेरिमेंट, सेटअप केयरफुली एंड चूज द करेक्ट ऑप्शन। सॉल्यूशन एक्स प्लस फिनोफ्थलीन, इट चेंजेस टू कलरलेस। एक्स प्लस फिनोफ्थलीन चेंजेस टू कलरलेस। पिंक फिनोफ्थलीन चेंजेस टू कलरलेस, दैट मीन्स एक्स इज वॉट? दैट मीन्स एक्स इज वॉट? वेन वाई इज एडेड इट टर्न्स पिंक, तो वाई क्या एड किया हमने उसमें? यस पार्थ, यू आर राइट। सोल्यूशन एक्स, और ये तो कुछ और ही पूछ लिया। सोल्यूशन एक्स इज सोप, नाइट्रिक एसिड, कार्बोनिक एसिड। बी वाई इज विनेगर और बेकिंग सोडा और शुगर सोल्यूशन। सो विच इज योर आंसर? वेरी मच राइट चिल्ड्रन, आप तो बहुत ब्रिलियंट हो गए, सारे आंसर्स पहचानने लगे भाई। यस यू आर राइट। सी हियर, व्हाई ये एसिड होगा तो ये नाइट्रिक एसिड है। अब एसिड तो कार्बोनिक भी था बट उसके साथ वाई ऑप्शन ठीक नहीं था। इसमें यहां पर ये न्यूट्रल है, दिस इज न्यूट्रल। आपको यहां पर बेस डालना है तो दिस इज बेसिक, और ये तो बिल्कुल ही उल्टा है। इसमें बेस बता दिया, इसमें एसिड बता दिया। सो विच ऑप्शन इज करेक्ट? सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट, राइट। सेकेंड इज द आंसर, राइट। नाउ कम्स द बायोलॉजी क्वेश्चन। ये थोड़ा सा गेट वार्म अप, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमम मिस्टेक्स बायो में होती है बिकॉज इसमें पता ही नहीं चलता। लाइक इनसाइड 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 क्वेश्चन चलते चलते कभी कभी 10th 11th को टच कर जाता है। वो सारी चीजें हो सकता है आपकी बुक में मेंशन ना, वो टॉपिक है, डायवर्सिटी है, यू रीड अबाउट बर्ड्स एंड मैमल्स एंड रेप्टाइल्स, बट क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि जब तक आपने उनके प्रीवियस ईयर्स नहीं किए होंगे, जब तक आपने वेदांतु सेशंस नहीं अटेंड करे होंगे, 100% करेक्ट होना डिफिकल्ट है। आई थिंक सो यू कैन वंस अगेन से दिस इज द ओनली प्लेटफॉर्म विच इज प्रिपेयरिंग यू फॉर द फोकस्ड ओलंपियाड, इजंट इट? यू आर लर्निंग सो मेनी थिंग्स, डोंट यू गेन कॉन्फिडेंस व्हेन यू अटेंड वन सेशन एटलीस्ट? अगर आपके क्वेश्चन भी नहीं ठीक हुए हैं, वेरी गुड,
अगर कुछ गलत भी, अगर एक क्वेश्चन भी गलत हुआ है और वो आप यहाँ से सीख के गए हो, योर हाफ एन आवर इज यूटिलाइज. सो इन हाफ एन आवर वी हैव फिनिश्ड द केमिस्ट्री सेक्शन. नाउ वी कम टू द बायो सेक्शन. रेफर टू द गिवन वेन डायग्राम्स एंड सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन रिगार्डिंग देम. विंग्स, यस, इंडू एडू, या विंग्स शेप लाइक फ्लिपर्स एंड स्ट्रीम लाइन बॉडी. फ्लिपर्स किस में है और स्ट्रीम लाइन बॉडी एंड न्यूमेटिक बोन्स किस में है? स्ट्रीम लाइन बॉडी, न्यूमेटिक बोन्स मीन्स विच हैव एयर, सो दैट इज सिंपल है. ये तो स्ट्रीम लाइन बॉडी न्यूमेटिक बोन्स बर्ड्स में होती है. विंग शेप लाइक फ्लिपर, स्ट्रीम लाइन बॉडी, ओके. आप पेंगुइन बोल रहे हो. सो आपको ये बताना है विच इज इनकरेक्ट रिगार्डिंग पी एंड क्यू. किसी का भी गलत हो सकता है कोई ऑप्शन. फिजिक्स कल होगी, कल ज्यादा क्वेश्चन फिजिक्स के होंगे, ओके. आज बायो के क्वेश्चन बहुत सारे थे, तो आई थॉट दैट फर्स्ट लेट अस फिनिश केमिस्ट्री एंड बायो, टुमारो फिजिक्स. इसलिए कल का सेशन और ज्यादा इंपॉर्टेंट है. पी हैज थिक लेयर ऑफ सबक्यूटेनियस फैट फॉर इफेक्टिव इंसुलेशन अगेंस्ट कोल्ड. आपने पहचान लिया कि पी इज पेंगुइन, तो पेंगुइन के लिए क्या ये पॉइंट करेक्ट है? पी इज कोल्ड ब्लडेड, क्यू इज वार्म ब्लडेड. पी इज पेंगुइन विच इज अडॉप्टेड टू लिव इन एक्सट्रीमली कोल्ड रीजन. क्यू इज साइबेरियन क्रेन विच एस्केप्स हार्श विंटर्स बाय माइग्रेटिंग टू वार्मर लैंड्स. बोथ पी एंड क्यू मे हैव वेब फीट बट पी इज अडॉप्टेड टू स्विमिंग वेयर एज क्यू मे स्विम एंड फ्लाई बोथ. सो ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट, विच वन इज रॉन्ग अभी पता चलेगा सबको. वार्म ब्लडेड कोल्ड ब्लडेड में मिस्टेक कर रहे हो. एंड आंसर बी. अंशुल, अभिषेक, यस, पार्थ, सबका रॉन्ग हुआ, बट पहचान लेते हैं. देखो, पी पेंगुइन भी वार्म ब्लडेड है. इट इज ऑल्सो वार्म ब्लडेड बिकॉज इट इज अ बर्ड. पेंगुइन वार्म ब्लडेड आर दोज लाइक मैमल्स, दे कैन नॉट चेंज देयर बॉडी टेम्परेचर. So flippers help in gliding water and present penguins, but they are warm-blooded. Mammals, birds are warm-blooded. They do not change their body temperature by with a change of temperature outside like reptiles. Like, right. So this option was wrong. Rest all options were correct. P is penguin, which is adapted to live in extremely cold regions, whereas Q is Siberian crane, which escapes. So Q bird hai, theek hai. Bird ke baare mein to option seek nahi. Hum kyu galat karenge? So I got the answer. एक क्वेश्चन गलत हुआ बायो में जो हो सकता था. नेक्स्ट, अगेन रेफर टू द वेन डायग्राम एंड सेलेक्ट द इनकरेक्ट. पहले तो करेक्ट और इनकरेक्ट को ध्यान से पढ़ो, उसके बाद क्वेश्चन के ऑप्शंस देखो. स्ट्रीमलाइन बॉडी, ब्रीथ थ्रू लंग्स, जेड. स्ट्रीमलाइन बॉडी एंड ब्रीथ थ्रू लंग्स, जेड है. लंग्स प्लस स्ट्रीमलाइन, तो लंग्स और स्ट्रीमलाइन बॉडी किसमें होता है? फिश में तो लंग्स होते नहीं है, स्ट्रीमलाइन है. तो बर्ड्स में ही होते हैं लंग्स और स्ट्रीमलाइन बॉडी, है ना. उसके बाद why only streamline body दिया given है, not lungs is not given. So why में केवल streamline है, तो हो सकता है ये fishes के लिए दे रखा हो. Streamline body and yeah, streamline इसमें wings है, इसके लिए कोई नाम नहीं दिया. But ये बताया कि streamline body भी है, wings भी है और lungs भी है. स्ट्रीमलाइन बॉडी भी है, विंग्स भी है, लंग्स भी है, तो वो एक्स है. सो व्हाट इज एक्स? कम ऑन. सो बोथ यू हैव टू टेल विच आर इनकरेक्ट. इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है. डोंट यू सी चिल्ड्रन दैट बायो इज बिट टफ, इजंट इट? बोथ एक्स जेड कैन रेगुलेट देयर बॉडी टेम्परेचर. बोथ एक्स एंड जेड कैन रेगुलेट देयर बॉडी टेम्परेचर. But X is oviparous. S is means lays eggs. And Z is viviparous. Z gives birth to young ones. Streamline body hai, breathe through lungs hai. So you have to tell the correct one. Ki ye viviparous hai. Aur X aur Z. X kya hai jisme streamline body bhi hai, jisme wings bhi hai, jisme lungs bhi hai. So they are oviparous. You have to tell which one is incorrect. Y may have an exoskeleton of scales and its body is divisible into head, trunk, tail. Y is only streamlined body, have an exoskeleton of scales and its body is divisible into head, trunk and tail. Incorrect batana hai, incorrect. X could be stork, that is a bird.
with long legs, long beak. Y could be arowana and Z could be dolphin. Yes. Come on. X is stork. Y could be arowana. Arowana is a kind of a fish. And Z also fish, dolphin. And Y could be arowana. X could be stork. Streamline body hai, wings hai, breathe through lungs hai. Y could be fish. Y fish hai, streamline body hai. Z could be dolphin. Dolphin kya lung se breathe karti hai. So which is incorrect? You got X has hollow bones and Y respires through moist skin. X has hollow bones. X kya hai? Stream, theek hai. Y respires through moist skin. Y streamline body respires through moist skin. Y respires through moist skin and buccopharyngeal cavity. And buccopharyngeal cavity. Yes. Y respires through moist skin and buccopharyngeal cavity. Which one is wrong? See, Y must be fish here. And fish breathes through gills. Isme diya Y kya hona chahiye tha? Y streamline body only. उसमें लंग्स भी नहीं दिया, विंग्स भी नहीं है. अगर लंग्स होते तो वो बर्ड हो जाता. दैट मींस वो फिश है. उसके बाद बर्ड्स को हटा के क्या बचता है? फिश. और फिश किससे ब्रीद करती है? इट ब्रीद्स थ्रू गिल्स. सो यस, नाउ यू कैन सी हाउ मच कंफ्यूजिंग द बायो इज. अब ये वाला आपने किसी ने सुना नहीं होगा शायद. आई डोंट थिंक सो एनीबडी नोज अबाउट इट. यस, सम चिल्ड्रन हैव लेफ्ट, दे डिड नॉट हैव द पेशेंस. यस, but yes, these are bio ke questions hi main questions hain which will make you win in this exam. Come on. So be there, read the following statements and select the correct option. Only 6 to 7 questions left. Pheromones are used as biological method to control pest. Pheromones are just like hormones, but they are not secreted inside the body. Yes, but and yeah, मेंटीज के बाद आएगी बेटा. आफ्टर 20th क्वेश्चन. फेरोमोन्स ल्योर अडल्ट मेल इंसेक्ट्स इनटू स्पेशल ट्रैप्स एंड प्रिवेंट देम फ्रॉम ब्रीडिंग. ल्योर अडल्ट मेल इंसेक्ट्स इनटू स्पेशल ट्रैप्स. फेरोमोन्स आर यूज्ड एज बायोलॉजिकल मेथड टू कंट्रोल पेस्ट. कम ऑन. सो यू हैव टू टेल बोथ आर ट्रू. टू इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन. वन एंड टू आर ट्रू, टू इज नॉट करेक्ट. वन इज ट्रू बट स्टेटमेंट टू इज फॉल्स. वन एंड टू आर फॉल्स. किस किस ने इसके बारे में सुना है? That's very good. I really appreciate you, Gayatri. Jinko iska answer pata tha. See, pheromones are chemicals. These are used by insects and animals to communicate with each other. To agar hum pheromones release kar rahe hain, wo usse samajh jate hain. Jaise ki to lure. Insects send these chemical signals to help attract males. It's not mates, males. Warn others of predators or find food. जैसे उनके अंदर से ऐसे खुशबू आती है, से आता है कि जिससे दूसरा उनसे वार्न हो जाए. ओके, या वो फूड प्रेडेटर्स फाइंड करे. तो यूजिंग स्पेसिफिक फेरोहॉर्मोन्स अगर हम उनको यूज करें तो हम मेल इंसेक्ट्स को ल्योर करके ट्रैप कर सकते हैं. उससे ब्रीडिंग नहीं होगी, और ब्रीडिंग नहीं होगी तो हम उनको बायोलॉजिकली कंट्रोल कर सकते हैं. रेफर टू द गिवन फ्लो चार्ट एंड सेलेक्ट. आई एम वेरी मच श्योर ये क्वेश्चन गलत हो सकता था. Refer to the given flow chart and select the incorrect statement regarding PQRS. Gaseous pollutant नहीं है P. It is not a gaseous pollutant. P is not gaseous pollutant. पहले आप note कर लो, not gaseous pollutant. Gaseous pollutant है, causes greenhouse effect. So yes, Q is causing greenhouse effect. ऐसा gaseous pollutant है. Gaseous pollutant does not cause greenhouse effect but causes acid rain. S causes acid rain. And it is gaseous pollutant causes greenhouse effect. No, it does not cause greenhouse effect. It does not cause acid rain. But it combines with blood and prevents it from carrying oxygen. R. R to sabko pata chal gaya kya hai? R sabko pata chal gaya kya hai? Now. अब ये नहीं पूछा कि ये कौन सी गैसेस हैं. पी कुड बी पार्टिकल्स ऑफ कार्बन विच एंटर ह्यूमन लंग्स. पी नॉट
pee is a gaseous, pee is not a gaseous pollutant. Excess, you have to tell which is incorrect. Pee could be particles of carbon which enter human lungs. वो gas नहीं है, but वो human lungs में enter हो सकते हैं. Excessive Q in atmosphere traps large amount of sun heat. Q, greenhouse effect cause करने वाली gas है. Amount of sun heat increases the earth's temperature. So greenhouse, ये gas greenhouse effect cause कर रही है. S reacts with water present in the atmosphere to form sulfuric acid. Catalytic converter converts Q and S into gas R. Catalytic converter converts gas Q and S. Q and S. So to form, see, it is oxide of sulfur. This is oxide of sulfur, right? And Q causes greenhouse effect, sorry. So Q and S into gas R. और आर कौन सी गैस है विच कंबाइंस ब्लड प्रिवेंट्स इट फ्रॉम कैरिंग ऑक्सीजन, दैट इज कार्बन मोनोऑक्साइड. सो विच इज इनकरेक्ट, लास्ट वन इज इनकरेक्ट. व्हाई? बिकॉज सल्फर की ऑक्साइड से कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं बनेगी. कार्बन मोनोऑक्साइड फॉर्म्स कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन विच प्रिवेंट्स इट टू कंबाइन विद ऑक्सीजन. सो अकॉर्डिंग टू फ्लो चार्ट, क्यू कुड बी सीओ टू, एस कुड बी नाइट्रोजन ऑक्साइड, नो, एस इज सल्फर ऑक्साइड. They cause acid rain, causes acid rain, yes. They could be nitrogen oxide or sulfur oxides. They could be nitrogen oxides or sulfur oxides. R could be carbon monoxide. Therefore, statement D is incorrect as catalytic converter converter converts carbon monoxide, nitrogen oxide, unburnt hydrocarbons into carbon dioxide and nitrogen. So, you got it? It causes acid rain. So, got the answer, catalytic converts Q. You had to tell which is incorrect statement, right? Now, next. Particles Q, yeah, particles of carbon. See, jab hum bahut zyada smoke le lete hain, they enter into human lungs. P could be particles of carbon. Yes. So, wo to, it is correct. There is nothing wrong about it. Gaseous pollutant hai. जरूरी नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस की बात नहीं कर रहे, वो कार्बन पार्टिकल्स की बात कर रहा है, इसलिए इट इज करेक्ट. नाउ 15th क्वेश्चन, 5 आर लेफ्ट. रेफर टू द गिवन फिगर्स पी क्यू आर एस. शैल आई स्टॉप ओवर हियर और कंटिन्यू? चलिए इसके बाद मेंटी करते हैं. लेट अस डू मेंटी नाउ. सो आई एम स्टॉपिंग एट 14 क्वेश्चंस वी डिड. लेट अस डू मेंटी नाउ. जो रिमेनिंग है वो हम कल कर लेंगे. ओके, लेट अस डू मेंटी नाउ. चेकिंग फॉर द मेंटी लिंक. Yes, पर मेंटी को हम अभी डिस्क्राइब नहीं कर पाएंगे. या वन सेकेंड, चलो फास्ट 10 मिनट्स मेंटी टू चार्ज यू अप, गेयर यू अप. यस, यू एंजॉय मेंटी. ये कम ऑन, 16208174. ये पहले आंसर कैसे आ गया भाई इसमें? यस, वन मिनट. Menti is not running correct. One minute. Let us check. Menti link is not made proper. Questions could not be displayed. 1 minute. Wait. Children, Menti link is not running. Again, some problem. Menti link is not running. Sorry, children. So, thank you so much. Can we continue with the session now? Can we continue with the other session? Yes or no? One minute. Nahi, beta, old Menti nahi hai. Ye abhi ki Menti hai. Abhi link aaya hai ye. 1 minute. Let me see. Yes. Yes, come on. 7th and 8th Menti, no children. It's not running, so let us go back to our session. Yeah. चलिए हम इसको complete करते हैं. Refer to the given figures PQRS and select the correct statement regarding them.
This is amoeba, paramecium, euglena, and yes, come on. Now, Q and R show holozoic heterotrophic nutrition, whereas P shows mixotrophic. S is helpful in crop growth and increased capacity of the soil to hold water. P and S use P and S. Use pseudopodia for feeding and locomotion. Q, cilia help in locomotion, catching prey, while R is flagella, which helps in locomotion. Ab to ye yaad bhi ho gaye honge. Which is correct? Come on, which is correct? Saptarshi. Beta, isme bata do Saptarshi, which is correct? Come on. Which is correct? In Q, cilia help in locomotion. Cilia help in locomotion. This is paramecium. And catching prey, while R and flagella help in locomotion. This is correct. Q is paramecium, helps in locomotion. R is euglena, which is single-celled flagellate. Refer to the given figures and select the incorrect statement regarding them. These are, dekho aap, different shapes of bacteria pe har bar question aa raha hai. Rod shape, coccus, yes, spiral. Every time you are getting. So, microorganisms ka YouTube session maine liya hua hai. 8th class ke children, note down. कि आपको YouTube से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्रॉप प्रोडक्शन रिवाइज करना है. आई हैव ऑलरेडी टेकन दैट क्रॉप प्रोडक्शन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. प्लीज गो थ्रू दैट. 27 नवंबर से पहले लिया था. रीनू वीओएस बायोलॉजी सर्च करना, यू विल गेट इट. एल कुड बी स्यूडोमोनास. आई विल जस्ट मूव टू द आंसर. हेल्प इन बायो सी एल कुड बी स्यूडोमोनास दैट हेल्प्स इन बायोडिग्रेडेशन ऑफ ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स. यू हैड टू टेल विच इज इनकरेक्ट. दिस इज इनकरेक्ट. M is Vibrio cholera, causes cholera, that is correct. N is Treponema pallidum, that causes syphilis. And O is Lactobacillus, that helps in curdling of the milk. So it is rod-shaped, Pseudomonas is a rod-shaped bacteria. Next comes, refer to the given food chain, PQR. Last question, a population of organism X is introduced in this community, which exclusively feeds on Q. Ek organism aisa aaya, X is introduced in the community which exclusively feeds on Q. Which of the following graph shows the changes in population of P and R over time? Agar wo Q ko khata hai. So Q used to eat P. To P badh jayega. Aur R ko Q nahi milega. So what will happen with time? What will happen with time? What will happen with time? This is a very good question. Saptarshi, can you answer this question? Seventh class ka question hai. Come on. Yes. Aap isme bata rahe ho first diagram mein ki P increase ho gaya. Population. Agar, sorry. One minute. I lost my pen. One minute. Aap isme bata rahe ho ki P, Q, R hai. Right. हमने ऐसा ऑर्गेनिज्म एक्स इंट्रोड्यूस किया दिस कंपनी विच फीड्स ऑन क्यू. सो क्यू को एक्स ईट अप कर रहा है. सो पी क्यू पी को लेता था बट क्यू का खत्म हो गया तो पी का नंबर क्या होगा. पी का नंबर विल इंक्रीज. ये डाउन नहीं आएगा राइट. अब क्यू इज नॉट देयर. क्यू इज नॉट देयर. आर विल फीड ऑन वॉट. आर तो भूखे मर जाएगा तो आर का नंबर डिक्रीज होगा. वेरी गुड आंसर इफ यू वर राइट. वेरी गुड. सो दिस इज एक्सप्लेन. नेक्स्ट क्वेश्चन द गिवन ग्राफ शोन द इफेक्ट ऑफ पीएच ऑन द एक्टिविटी ऑफ फोर डिफरेंट एंजाइम्स. पी क्यू आर एस चार डिफरेंट एंजाइम्स है. अब देखो ना सेवेंथ में ना एट में लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन आया भाई. पी क्यू आर एस आर द फोर डिफरेंट एंजाइम्स. ये एक्टिविटी है ये पीएच है. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. 1 to 11. पी थ्रू आउट पी एंजाइम विच ऑफ द फॉलोइंग करेक्टली आइडेंटिफाइज एंजाइम फाउंड इन द स्टमक. विच ऑफ द फॉलोइंग करेक्टली आइडेंटिफाइज एंजाइम फाउंड इन द स्टमक स्मॉल इंटेस्टाइन एंड वन नॉट इफेक्टेड बाय पीएच. अगर पीएच बढ़ती जा रही है अगर पीएच इंक्रीज होती जा रही है एंजाइम पी इज नॉट इफेक्टेड by pH. Enzyme पी इफेक्ट नहीं हो रहा है. आपको पी एंजाइम वो बताना है जो स्टमक में है. स्टमक में कौन होता है. स्टमक में HCl होता है. स्टमक में मीडियम एसिडिक होता है. स्टमक में मीडियम बिलो 7 होता है.
यस, अगर बिलो 7 है तो जैसे जैसे पीएच बढ़ेगा तो जो एंजाइम स्टमक का है उसकी एक्टिविटी कम हो जाएगी। सो कौन सा एंजाइम ऐसा है जिसकी एक्टिविटी कम हो रही है? कम ऑन, स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, और स्मॉल इंटेस्टाइन में जो एंजाइम है वो बेसिक में काम करता है। स्मॉल इंटेस्टाइन में जो एंजाइम है वो बेसिक मीडियम में काम करता है। मतलब जब हम 4 तक थे, 4 पीएच तक थे, तो क्यू की एक्टिविटी फॉल कर रही थी। जब हम 4 पीएच तक थे तो क्यू की एक्टिविटी वॉज फॉलिंग। जैसे जैसे हम 4 से 7 की तरफ गए तो आर की एक्टिविटी बढ़ गई। ओके, 4 से यहां तक, 5.5 तक, 4 से 5.5 तक आर की एक्टिविटी बढ़ी, बट जैसे बेस की तरफ गए इट वेंट डाउन। पहले अंडरस्टैंड द क्वेश्चन। उसके बाद 6 से स्टार्ट हुए, एक्टिविटी इंक्रीज हुई, बट जब बहुत बेसिक हो गया तो एक्टिविटी एकदम डिक्रीज हो गई। जब बहुत बेसिक हो गया तो एक्टिविटी एकदम डिक्रीज हो गई, एंड पी इज नॉट इफेक्टेड। तो अनइफेक्टेड बाय पीएच कौन है? यस यस, जस्ट लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, यस लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन। फोर बताना। नो नो, यस, क्यू एस पी, कम ऑन, नॉट इफेक्टेड बाय, इसी से पहचान में आंसर आ गया था। स्टमक, एस एस में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन, यस, स्मॉल इंटेस्टाइन में जैसे जैसे बेसिक वो एक्टिविटी बढ़ती चली गई, एंड क्यू, या नाउ सी, क्यू इज पेप्सिन विच वर्क्स एट एसिडिक पीएच इन द स्टमक, एस इज ट्रिप्सिन विच वर्क्स एट, मीन्स आपको ये बताना था कि उसकी क्वांटिटी को क्या हुआ। ये क्वांटिटी क्वांटिटी यूज हो गई तो ये फॉल होता चला गया, है ना? इसका मतलब ये एंजाइम यूज हो रहा था, राइट? सो दैट मीन्स इट वॉज पेप्सिन। एस इज ट्रिप्सिन विच वर्क्स एट न्यूट्रल पीएच इन स्मॉल इंटेस्टाइन, पी रिमेन्स इक्वली एक्टिव थ्रू आउट द पीएच इन एंड दस रिमेन्स अनइफेक्टेड। सो मोनिया वॉन्टेड टू फाइंड आउट इफ प्लांट्स एब्जॉर्ब वाटर थ्रू द रूट्स, सो शी डिसाइडेड टू कंडक्ट एन एक्सपेरिमेंट। विच ऑफ द फॉलोइंग टू सेट्स ऑफ चूज द फेयर टेस्ट, कम ऑन, लास्ट, ओके, वेरी गुड। Manya wanted to find out plants absorb water through their roots, so she decided to conduct it. Which of the following two setups she would choose to conduct a fair test? Yes, ये देखना था कि क्या roots water conduct करती हैं? Water 100 ml, water 100 ml, ऊपर lid लगाया, ऊपर lid लगाया, water, flower 100 ml, roots, इसमें roots हैं water में, इसमें roots नहीं हैं, roots नहीं हैं, roots हैं, yes, come on. Rest, which two setups, which two setups, she wanted to see that roots conduct water, so which two sets up? Yes, come on, water is, yeah, absorbed by the roots, come on, which one setup? You are right children, jisme lid nahi hai usme to water evaporate bhi ho sakta hai। अगर वाटर का लेवल कम हुआ है और लिड है, दैट मींस इवेपोरेशन नहीं हुआ, वो पानी कहाँ गया? रूट्स ने एब्जॉर्ब कर लिया। नाउ द लास्ट क्वेश्चन वी रीच, एंड थैंक यू सो मच फॉर बीइंग देयर, और जिसने पूरा सेशन अटेंड किया है, गायत्री ने अटेंड किया है, वेरी गुड, सो डेफिनेटली दे विल बी डूइंग वेल टू प्रिपेयर। दिस शोज योर लाइक हाउ मच ऑफ डेडिकेशन यू हैव टुवर्ड्स योर एग्जाम एंड हाउ मच यू वॉन्ट टू प्रिपेयर एंड हाउ गुड यू विल बी डूइंग, वेरी गुड। To prepare a blood smear slide, a student placed a drop of blood on a glass slide and added a drop of distilled water to dilute the blood. He then added a stain, a colored chemical used to see the cells, so before placing the cover slip over it. When viewed under the microscope, he could not see the blood cells. Which of the following best explains this?
The blood cells had burst. The blood had dried before water was added. The drop of water diluted the blood too much and cells dispersed too far away from each other. The water caused the cells to shrink. Which one is your answer? Yes. First one. Absorb ke liye water. Osmosis ho gaya. Cell chapter mein padha hai. Osmosis ho gaya cell mein. So this is due to phenomenon of osmosis. Water from the outside into the cell due to high concentration of solute particles inside the cell. And due to more water, they burst. Very good, Anand Rajput, if you were scoring. So, apne aap mein quiz ho gaya, apne aap mein learning, ye bahut very patient children, jinhone apna pura session attend kiya, score liya. Aur jo menti karte rehte hain, very good, see, part 2 sessions mein aapka level ut gaya. Aur aapne itne din class attend nahi kiya. How much you would gain? Very good, anything 16 bhi bahut achha hai, because at least you are learning. And those who have not, those who keep on saying mentee, so अच्छा है मेंटी में इंटरेस्ट है लेकिन अगर वो इस सेशन को नहीं करते तो दैट मींस दे डोंट वांट टू लर्न दे जस्ट वांट टू टेस्ट देमसेल्व्स विदाउट लर्निंग सो थैंक यू ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू आज जिस चैप्टर में आपको लगा कमी रही है उसको रिवाइज करना है और कल फिर से सेशन अटेंड करना है और फिर मैम को बताना है कि कितना अच्छा रहा और जिस जिसका एग्जाम इज ऑन सैटरडे एंड संडे दे वुड ट्राई टू एब्जॉर्ब द क्वेश्चन पेपर के बाद तुरंत क्वेश्चन लिखने हैं आपको पेपर पर कि जिससे आपको ये याद रहे कि एग्जैक्टली मतलब थोड़ा सा किस टाइप के क्वेश्चंस थे सो दैट यू कैन शेयर विद मी ओके थैंक यू वट एवर यू कैन रिमेम्बर यू जस्ट राइट डाउन ओके थैंक यू सो मच लव यू गॉड ब्लेस यू थैंक यू फॉर बीइंग देयर वंडरफुल